भाई लोग हम देखिए इस मैदान में पहुंच चुके हैं और यहाँ पे देखो कोई भी बच्चा नहीं है। चारों तरफ देखिए आप, चारों तरफ, यानी कि मैं और हमारा कैमरामैन है। चलो तो हम कुछ मस्ती करते हैं यहाँ पे। पहले ऐसे शुरुआत करते हैं। ला भाई दीपक पता नहीं किस बहान चौध की नजर लगी भाई। इसका मेरा निके उड़ गया।